इस आज हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले हैं माइक जो मैंने फ्लिपकार्ट से बाय किया है, तो जल्दी से अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। इसकी पैकिंग काफ़ी अच्छे से की हुई है। अभी जो आप मेरी ऑडियो सुन रहे हो वो इसी माइक से रिकॉर्ड किया गया है, तो मैं आपको दोनों का डिफरेंस दिखा देता हूँ। ये विदाउट माइक वाला ऑडियो है, दोनों का डिफरेंस अब आपको पता चल जाएगा। ये माइक मुझे 350 रुपीज़ का पड़ा और इस रेंज में मुझे ये माइक काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। इस माइक का केबल वायर काफ़ी लंबा है, तो आप इसे ईज़िली यूज़ कर सकते हो। अगर आपको भी ये माइक बाय करना है तो इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, तो आप वहाँ से बाय कर सकते हो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।